दोस्तों शेर दुनिया के सबसे खतरनाक जानवरों में से एक है और जब बात मासूम जानवरों के शिकार की हो तो शेर भला कैसे पीछे रह सकता है। इस वीडियो में ताकत के नशे में चूर या शेर अकेले भैंसे को देखकर उस पर हमला करने की गलती कर बैठता है, लेकिन वो जैसे ही भैंसे को मारने वाला होता है तो उसकी चीख पुकार सुनकर उसके साथी उसके पास दौड़े हुए आते हैं और वे गुस्से में शेर को खिलौने की तरह कई बार हवा में फेंक देते हैं, जिससे शेर की हालत एकदम खराब हो जाती है। लेकिन दोस्तों ये लड़ाई थी शेर और भैंसे की, लेकिन सोचिए अगर क्या होगा जब एक गाय और बकरी आपस में लड़ जाए तो जीत बकरी की होगी। हम आपको नेक्स्ट वीडियो में यह दिखाएंगे। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक जरूर करें।